नमस्कार दोस्तों, श्री इंजीनियरिंग का ये 15 कैविटी फुली ऑटोमेटिक कंप्लीट प्लान सेटअप का ये शॉर्ट अपडेट है। गुनपुर रायगड़ा ओडिशा में हमारे वैल्यूड कस्टमर मिस्टर जोगी जी के साइट पर पूरा सिस्टम सक्सेसफुली इंस्टॉल किया गया है। यहाँ आप देख सकते हैं बैचिंग प्लांट, मिक्सर मशीन, कन्वेयर बेल्ट एंड ऑटो पैलेट फीडिंग सिस्टम, फुली ऑटोमेटिक 15 ब्रिक्स मशीन, ऑटो स्टैकर और इफोक्लिफ्ट का पूरा अरेंजमेंट। पूरी सेटअप का कमीशनिंग प्रोसेस सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है और सारे सिस्टम स्मूथ और परफेक्टली वर्क कर रहे हैं। डिटेल्ड वर्किंग वीडियो बहुत जल्द ही चैनल पर अपलोड होगा। हमसे जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।